हे लड़का इंस्टाग्राम पर एक वीडियो देखता है जिसमें एक कांच की बोतल के अंदर एक सेब डालकर उसका छिलका उतारा जाता है। वह सोचता है कि क्या ये सच है। वो कांच की बोतल लाता है, सेब डालता है। इसे देखने से पहले इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके रीमिक्स पर क्लिक करके उसे दिस साउंड पर क्लिक करेंगे तो ऐसा मैजिक होगा। और जैसे ही वह देखता है कि सच में सेब का छिलका उतर जाता है, उसे यकीन हो जाता है कि यह प्रयोग सही है।